नमस्कार दोस्तों, काफी दिनों से आप लोग वेट कर रहे होंगे। जैसे रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम आप लोग सुन रहे थे काफी दिनों से। कोर्ट केस हो चुका है और कोर्ट केस में डेट पेंडिंग पे पेंडिंग जा रही थी। इससे बच्चे परेशान भी हो रहे थे और समझ में नहीं आ रहा था कब एग्जाम होगा, क्या होगा। इसमें कुछ बच्चे ऐसे थे जो आईटीआई कर लिए थे, तो वो लोग कह रहे थे कि आईटीआई वालों को ही सिर्फ लिया जाए। लेकिन रेलवे अड़ा हुआ था कि नहीं, मैं हाई स्कूल से ही रेल ग्रुप डी की वैकेंसी फुलफिल करूंगा। आखिरकार रेलवे ने अपनी अपने हिसाब से अपनी बात अपने हिसाब से रख ली है और उसने हाई स्कूल वालों के तरफ से एक प्रकार से देखा जाए पॉजिटिव खबर दी है और अपडेट दे दिया है इसने। अब इसमें दिया है, देखिए, 17 नवंबर 2025 से, अगर आप देख रहे होंगे तो इसमें 17 नवंबर 2025 से एंड ऑफ दिसंबर 2025 तक एग्जाम कराने को बोला है। और इसने बोला है कि जो है 10 दिन पहले, कम से कम 10 दिन पहले इसमें जब है सिटी को बता दिया जाएगा। अराउंड 10 डे प्रायर एग्जाम डेट ऑफिशियल वेबसाइट पे बता दिया जाएगा और 4 दिन पहले जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो इसमें ये चीज़ दिया गया है। तो ये रेलवे का ऑफिशियल वेबसाइट से आया गया न्यूज़ है, इसीलिए दोस्तों आप लोग तैयारी में लगे रहिए और अपने धार तैयारी के धार को और तेज कर दीजिए। बाकी आप सभी लोग के लिए ये अच्छी खबर है जो तैयारी कर रहे हैं, और लगातार बने रहिए इस पे। इसमें बताने को बहुत कुछ ज़्यादा नहीं है। अब क्या होगा उनके केस का, जो आप ये सोच रहे हो कि जो कोर्ट में चल रहा है, देखिए उसमें क्या होता है। कुछ ना कुछ तो हिसाब किताब, बीच का रास्ता तो निकाला गया होगा। ऐसे कोई नोटिस नहीं जारी कर सकता, क्योंकि रेलवे के पास भी अपने सलाहकार होते हैं, उनकी कमेटियां होती हैं। कोई ना कोई इन्होंने लिंक, जिस तरह से अभी एसएससी ने किया है, वही हमें देख के लग रहा है कि रेलवे ने अपना सेटअप तैयार किया है। चलिए, बाकी डेट आ गया है, तैयारी करते रहिए, आगे इसी तरह से बने रहिएगा। कोई नया इन्फॉर्मेशन आएगा तो मैं बता देता